दोस्तों सुबह में मशीन कैसे स्टार्ट करें। यह है डोसान 220 LCA। इसे देखते हैं हम। इसमें क्या क्या देखना होता है स्टार्ट करने से पहले। यह है बैटरी बॉक्स। इसमें एक स्विच होता है, मास्टर स्विच, जिसे हम पुकलेन बंद करते टाइम उसको ऑफ करके जाते हैं, तो उस स्विच को ऑन करना होता है। इससे पूरे पुकलेन का पावर कट हो जाता है। यह है मास्टर स्विच, इसको हम ऑन कर लेंगे। उसके बाद चेक करते हैं इसका हाइड्रोलिक गेज यहाँ पे है। ये है इसका हाइड्रोलिक गेज, ये सेंटर में होना चाहिए हाइड्रोलिक, ठीक है। इसके बाद चेक करेंगे कूलेंट वाटर। ये कूलेंट वाटर का गैलन लगा रखा है। इधर ये फुल का निशान है, इधर लो का निशान है। ये फुल के निशान तक होना चाहिए। अभी ये हमारा एकदम सही है, फुल के निशान तक होना चाहिए, ये भी ठीक है। और इसे दूसरा ऊपर से भी चेक कर लेना चाहिए, रेडिएटर से भी। ये इसका रेडिएटर है, इसके ऊपर चलते हैं, वहाँ से भी चेक करके देखते हैं। ये रेडिएटर से भी चेक कर सकते हैं कूलेंट वाटर। ये कूलेंट वाटर हमारा सही है इसमें भी। ये होता है इसका इंजन ऑयल। ये इंजन ऑयल का गेज है। इंजन ऑयल भी ठीक है। ये एक बिंदु टाइप का है ना, छोटा सा, इसके पास तक इंजन ऑयल होना चाहिए। और ये नीचे जो है ये लो है, इससे नीचे होएगा तो मुश्किल है। तो यहाँ तक होना चाहिए इसका इंजन ऑयल। और इसके बाद बस ये देख ले कोई जंजीर में कोई पत्थर वगैरह तो नहीं फंसा है। ये ट्रैक मोटर में, इधर रूले में, और इसके आगे पीछे देख ले कुछ है तो नहीं, कोई जानवर वानवर बैठ जाता है आगे। ये सब चीज़ का ध्यान रख के पुकलेन स्टार्ट करें। वीडियो देखें, पुकलेन से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।